अब पवन सिंह और अक्षरा सिंह से भिड़ने आ रही हैं एक्ट्रेस आम्रपाली दुबे। जी हां, जहां एक तरफ पवन सिंह का नया होली सॉन्ग भौजी फेका तारी हर हर रिलीज को तैयार है, तो वहीं दूसरी तरफ अक्षरा सिंह ने भी हाल ही में अपना लेटेस्ट सॉन्ग होली का पैगाम रिलीज किया है और अब उनसे टक्कर लेने आ रहा है आम्रपाली का नया गाना। जी हां, दरअसल आम्रपाली ने अपने एक नई तस्वीर अपने फैंस के साथ शेयर की है और इसी के साथ उन्होंने बताया है कि ये पिक उनके लेटेस्ट सॉन्ग की है, जिसे जानने के बाद उनके फैंस भी काफी खुश हो रहे हैं। हालांकि आम्रपाली के इस नए गाने का क्या नाम होगा और ये गाना कब तक रिलीज होगा, इस बारे में अभी कोई जानकारी सामने नहीं आई है, लेकिन इस पिक को देखें तो आम्रपाली पूल के किनारे खड़ी हैं और उनके इस वेस्टर्न लुक को देखकर तो ऐसा ही लग रहा है कि एक पार्टी सॉन्ग हो सकता है या फिर आइटम सॉन्ग। अब ये तो तभी पता चलेगा जब इस गाने की कोई जानकारी सामने आएगी। आपको बता दें कि आम्रपाली दुबे ने हाल ही में अपनी अपकमिंग भोजपुरी फिल्म रोमियो राजा का पोस्टर इंस्टाग्राम पर शेयर किया है। इस पोस्टर को शेयर करते हुए एक्ट्रेस ने अपने फैंस को बताया है कि उनकी ये भोजपुरी फिल्म होली के मौके पर ही रिलीज की जाएगी। इस फिल्म में उनके साथ एक बार फिर से दिनेश लाल यादव यानी कि निरहुआ नजर आएंगे और ये फिल्म पवन सिंह की फिल्म पवन पुत्र से होली के मौके पर टकराने आ रही है। ऐसे में देखना काफी दिलचस्प होगा कि 2020 की होली पवन सिंह के लिए ज्यादा रंगीन रहेगी या फिर आम्रपाली दुबे की फिल्म रोमियो राजा के लिए। तब तक के लिए आप नीचे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आप आम्रपाली के इस नए गाने के लिए कितने ज्यादा एक्साइटेड हैं। पूर्वांचल और भोजपुरी जगत की ऐसी ही लेटेस्ट अपडेट्स और पल पल की खबरों के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल पूर्वांचल लाइव को।